तो ये अस्सलाम वालेकुम, ये आपने देखा निसान पेट्रोल Y62 सीरीज vk56vd इंजन विद DIG यानी डायरेक्ट इंजेक्शन गैसोलीन एंड VVEL वेरिएबल वाल्व इवेंट एंड लिफ्ट। ये फर्स्ट टाइम निसान ने 2010 के अंदर जो है इंट्रोड्यूस किया है ये टेक्नोलॉजी, और ये 420 हॉर्स पावर का इंजन है। इसके अलावा जो क्लाइंट है हमारा, उसने इसके अंदर एडिशनल सुपर चार्ज लगाया हुआ है। देखें आप इनके सुपर चार्ज। अच्छा, ही वॉज कंप्लेनिंग के कार रफ राइडिंग है, चलाने में बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा, स्मूथ नहीं है, और फ्यूल कंजप्शन बहुत ज़्यादा इसका बढ़ गया था। वो हमने इसको अभी ट्यूनअप किया है, इसके ज़रिए